क्या आपको पता है दोस्तों, विमानों में मरकुरी की अनुमति नहीं दी जाती है क्योंकि यह अत्यधिक खतरनाक होता है और इससे विमान को गंभीर नुकसान हो सकता है। मरकुरी विशेष रूप से एल्यूमीनियम के लिए बहुत ही खतरनाक होता है, जो विमानों के निर्माण में प्राथमिक सामग्री है। जब मरकुरी एल्यूमीनियम के संपर्क में आता है, तो ये एक अमलगम बनाता है जो धातु को कमजोर कर सकता है, जिससे विमान की संरचनात्मक अखंडता पर असर पड़ता है। ऐसे मजेदार फैक्ट्स जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।